हेलो दोस्तों, देखिए हम लोग गए थे जांच के लिए। वो बेहोशी वाला बोला है, अभी हल्का खांसी है राहुल को, इसकी वजह से ना नहीं हो पाया। आजा आजा ना। देखिए राहुल की मम्मी हो रही आ रहे हैं सीढ़ी लौट डर डर के। देखिए हम लोग जांच करा के हम लोग जा रहे हैं। जांच करा के ये राहुल का फाइल 17 नंबर 3 नंबर वार्ड, 17 नंबर 3 नंबर वार्ड। अब जा रहे हैं अपने वार्ड में डॉक्टर को देना पर्चा। बोला 1-2 दिन और वेट कर लो, अभी हल्का हल्का खांसी है, इसकी वजह से सर्जरी न हो सकता है। हल्का हल्का है, कभी कभी हो जा रहा है, इसकी वजह से ना अभी 1-2 दिन और वेट करने के लिए बोला है राहुल को हम सर्जरी के लिए। 22 हुआ थे क्या? चलिए यहीं से हम सब देखिए हम लोग जा रहे हैं वार्ड में जा रहे हैं, बिल्कुल ऊपर है। देखिए धूप निकला पड़ा है, लेकिन धूप में हवा है। देखिए हम लोग वार्ड में जा रहे हैं राहुल के, हम डॉक्टर को दिखाएंगे। देखिए गार्ड भी है। हेलो दोस्तों, देखिए हम लोग जांच करा के आ गए हैं, बेहोशी के जांच करा के, और हम लोग आकर इसको भाप लगा रहे हैं। बोला है डॉक्टर अभी खांसी है, इसका खांसी कुछ अभी है, अभी ऑपरेशन नहीं हो सकता है, तो भाप लगा रहे हैं इसको, दवा ववा खिला रहे हैं। 2 दिन और देख रहे हैं, दवा चला के अच्छा हो जाएगा तो सर्जरी होगा। देखिए भाप लग रहा है, देखिए भाप लग रहा है। देखिए आप लोग जरूर राहुल के लिए दुआ प्रार्थना करते रहिए, राहुल जल्दी अच्छा हो जाए, राहुल की अच्छे से सर्जरी भी हो जाए। है आज बहुत निकल रही क्या करें, सारे बच्चे दुख के तो खा नहीं सकते। अभी सर्जरी होता है ना, ऑपरेशन से आया है ना, 15 है, 15 नंबर है वो। देखिए को सर्जरी से आया है बच्चा, और सर्जरी से आके खड़ा है। सर्जरी कहाँ से लेगा? सर्जरी में से आ रहा है, देख रहे हैं पट्टी। हाँ सर्जरी में से आ रहा है अभी। आईसीयू में था वो। अरे ये उधर हाँ जेंट्स वाला आदमी से आया है अंदर है, अभी हो रहा है कमर पे। ऐसा होता है तो दिखा इधर क्या दिखा रहा है? देखिए राहुल का भाप लग रहा है, हम लोग भी चाहते हैं कि जल्दी जल्दी इसका खांसी आराम हो जाए, अच्छे से हो जाए सर्जरी। देखिए वहाँ पर भी सारे मरीज से हैं, देखिए मुँह में जाएगा, नाक में जाएगा, सही रहेगा। राहुल मुँह में जा, हाँ मुँह में ले, नाक में ले, ले मुँह में, नाक में। हाँ वैसे लगाता रोता ज़्यादा है, ऐसे सही है। हाँ वैसे मांस वाला लगाओ ना, हाँ रोता है बहुत ज़्यादा। राहुल के पापा भाप लगा हो बंद, कब मिनट का बंद? 3 हाँ 3 तो हो रहे बंद।